कि हुआ है मुझे लगों कि is देश की स्कृति भाशाओं पर हमले हुए प्रहार हुए लेकिन मैं उसके बारे में आश्वस्त और कि इसी आश्रस्यों में आश्वस्त हूं कि सर्म क्यों इतने चकिता हो हैं सर्प क्यों इतने चकित हो सर्प क्यों इतने चकित हो दंश का अभ्यस्त हूं पी रहा हूं विश्युगों से सत्य हूं आश्वस्त हूं ये मेरी माटी लिये है गंद मेरे रख्त की जो कहानी कह रही है मौन की अभिविक्त की मैं अभय लेकर चलूंगा मैं मित्यतना तरस्त हूं सर्व क्यों इतने चकित हो दंश का अभ्यस्त हूं वक्ष पर हर घाव से अंकुर मेरे उगते रहे और थेवे मृत्युभय से जो सदा चुकते रहे भस्म की संतान हूं मैं मैं कभी न ध्वस्त हूं सर्व क्यों इतने चकित हो दंश का अभ्यस्त हूं है मेरा उद्गम कहां पर और कहां गंतव यह है है मेरा उद्गम कहां पर और कहां गंतव्य है दिख रहा है सत्य मुझको रूप जिसका भव्यस्त हूं मैं स्वयम की खोज में कितनी युगों से जस्त हूं मैं स्वयम की खोज में कितनी युगों से जस्त हूं सर्व क्यों कितने चकित हो दंश का अभ्यस्त हूं है मुझे संग्यान इसका बुलबुला हूं स्रिष्टि मैं एक शाश्वत प्रिष्टि मैं है मुझे संग्यान इसका बुल बुलाहूं स्रिष्टि मैं एक लगुसी बुन्द हूं मैं एक शाश्वत प्रिष्टि मैं है नहीं सागर को पाना मैं नादी सन्यस्त हूं कि अख्ड़े उख्ड़े क्यों हो व्रक्ष inख्ड़े क्यों हो traffi savक है उख्ड़े क्यों हो प्रक्ष सोप जाओगे से जितनी गहरी जड़े तुम्हारी उतने ही आवा है धर्ति कें अंतस में जो कहरा उतरेगा दर्ति केंहें नैनों में जीवन का राग दिखेगा जिन पैरों में मिट्टी होगी धूल सजेगी उन्हीं के आगे एक जिन सारा विशु जुखेगा तने तने से क्यों हो विख्षु तूट जाओ जितना जुकना तुम सीखोगे उतने ही तुम लहराओगे उखड़े उखड़े क्यों हो विख्षु सूख जाओ तुम तक पत्थर आते हैं तुम तक पत्थर आते हैं सौभा के तुमारा तुम कुछ दे सकते हो ऐसा भाग के तुमारा तुम तक पत्थर आते हैं सौभा के तुमारा तुम कुछ दे सकते हो ऐसा भाग कि तुम्हारा यदि तुम पर यौवन आएगा कुछ को खिलेंगे तभी एक दिन महकेगा बैराग्य तो खरा शुश्क शुश्क से क्यों हो शुश्क शुश्क से क्यों हो व्रिक्ष मुरश जाओगे जड़का होना और जड़ होना अलग है चुप हो जाना और चुप रहना अलग है शब्द बिना तुम अर्थ हीन भोखो सकते हो सिम्टे सिम्टे क्यों हो व्रक्षन सिम्टे सिम्टे क्यों हो व्रक्षन विखर जाओगे ये शाथाएं निर्ट करेंगी हवा से जब तुम पती आओगे उखडे उखडे क्यों हो व्रक्षन सूख जाओगे जितनी गहरी जड़े तुम्हारी उतने ही तुम हरियाओ